एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। हम लोग ने इसको पहले ही खोल के देखा था, तो ये रहा प्रोडक्ट। इसका खोल के देखते कैसे। ये है हेयर क्रीम पर, इसको मंगवाया था पर्पल वेबसाइट से। और अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलो अभी इसको खोल के देखते हैं कैसे है। इसका जो पैकिंग है काफ़ी अच्छे से करके भेजा है पर्पल कंपनी ने। ये रहा हमारा आइकॉनिक हेयर क्रीम पर। कलर्स का बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो ये देखिए इस टाइप का है हेयर क्रीम पर। ये ब्लैक और पर्पल कलर है, कंबाइन है, 9 फीट का है, काफ़ी लंबा है इसका वायर। और इसके साथ कुछ गिफ्ट भी भेजा है। इस प्रोडक्ट है मिनी पैक। तो ये रहा गिफ्ट्स। ये फेस सीरम है डम डॉग का, और ये है नायका का फेस प्राइमर, और भी है। ये रहा गुड बेबीज का फेस सीरम, और नहीं है टिप्स, बस इतना है। तो ये हमारा क्रीम पर इसका प्राइस है 2500। इसमें इसको परचेस किया है। क्रीम पर बहुत ही अच्छा है। हम लोग ने इसको यूज़ भी किया है। फोटो देखिए स्क्रीन में। इसका जो प्लेट है एडजस्टेबल है, हेयर बिल्कुल भी नहीं फंसेगी, इजीली से मिल जाएगी क्रीम। और साइड में है स्विच ऑन ऑफ के लिए है, और साइड में टेम्परेचर है डाउन ऑफ के लिए। अगर आप लोग भी सोच रही है बाई करने के लिए तो ज़रूर बाई कीजिए। बहुत ही अच्छा है प्रोडक्ट, मुझे बहुत अच्छा लगा है। इसका बाई लिंक है डिस्क्रिप्शन, चेक कीजिए डिस्क्रिप्शन।